कुकिंग विद स्मिता में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे चाट में इस्तेमाल होने वाली हरी तीखी चटनी। और इसके लिए हमें सामग्री चाहिए 1 कप हरा धनिया, आधा कप मिंट के फ्रेश लीव, सॉल्ट टू टेस्ट, 1 टीस्पून लेमन जूस और 8 से 10 हरी मिर्चें। अगर आप तीखा खाते हो तो मिर्ची ज्यादा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चटनी बनाने के लिए हम सारी सामग्रियों को मिक्सर के जार में मिक्स करेंगे। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसे मिक्सर में ग्राइंड कर लेंगे। चटनी को हमने ग्राइंड कर लिया है। ये चटनी को हम सेव पूरी, रगड़ा, पेटीज या हर तरह के चाट में इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक यू।